देखो ये बम है, हम माची जलाएंगे, बम जलाएंगे। पूरी दुनिया की बकचोदी एक तरफ, लेकिन इस मोटका भैंसा भैंसी की बकचोदी एक तरफ। बम फूटने वाला होगा, इस बाल्टी को रख के तुम उधर भाग जाना, कमरे के अंदर भाग जाना, ठीक है? देख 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 बकचोदी, बम में आग भी नहीं लगा है, बम को लेके चला गया, माचिस वहां रख दिया। इससे बड़ा चूतिया कहाँ मिलेगा। और बम में आग नहीं लगा था, अंदर गया बम फट गया, उसका कपड़ा सब फट गया। अबे साड़ी की किस कड़मी सी चुतियाफा पढ़ के आए हो तुम लोग।